होगा और वो मैं ख्वाहिश तुम्हारी कभी पूरी नहीं कर पाता। मनीष, तुम इसकी बातों में कहाँ आ रही हो? ये हम दोनों का रिश्ता खराब करना चाहता है। देखो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और हम दोनों के साथ में फ्यूचर भी है। ये ना तुम्हें अपनी बातों में फंसाना चाहता है ताकि तुम उसे रिश्ता तोड़ दो। अच्छा, तो मैं तुम्हारी बातों पे यकीन कर लूं और इसकी बातों पे नहीं करूं? मेरे माथे पे पागल लिखा हुआ है क्या? और इतना सब कुछ जानने के बाद मैं तुझे मेरे घर में एक सेकंड भी नहीं रख सकता। चल निकल। मनीष, तुम ये क्या कह रहे हो? मैं कहाँ जाऊंगी? और वैसे भी तुम इसकी बातों में मत आओ, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। अबे निकलना। रजत, आई एम सॉरी। मुझे पता है मैंने बहुत बड़ी गलती करी है और ऐसी गलती मैं दोबारा कभी नहीं करूंगी। मैं तुम्हें कोई चीट नहीं करूंगी और मैं तुम्हारा बच्चों का बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी। राधिका, मुझे सफाई देने की कोई जरूरत नहीं है। मेरे को और मेरे बच्चों को हमेशा हमेशा के लिए भूल जाना और घर पे भी आने की कोई जरूरत नहीं है। मैं अपना और मेरे बच्चों का ख्याल अच्छे से रख लूंगा। चल कार्तिक।